अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हो आप सब। ये जो गाड़ी है जी मर्सिडीज़ गाड़ी है, S500 है, V8 इंजन है इसमें। तो ये इसका फ्यूज़ बक्स है। तो फ्यूज़ बक्सा जैसे ही आप इसका ये वाला ओपन करेंगे, इसका ऊपर मेंशन नहीं किया होता है कि ये किस चीज़ की रिले है, ये किस चीज़ की रिले है, ये किस चीज़ का फ्यूज़ है। ये बड़ी मुश्किल होती है। तो सबसे मेन चीज़ इसमें ये है कि ये स्टार्टिंग की रिले है, इसमें 5 पिन वाली। तो बहुत से भाइयों को इस चीज़ का नहीं पता, जो आउट ऑफ कंट्री हैं, जो बाहर के मुल्क काम करते हैं, जो मर्सिडीज़ का काम नहीं इतना जानते। तो आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको इस वीडियो से ज़्यादा फ़ायदा हासिल हो। अच्छा, ये 5 पिन वाली रिले है, ये हमारी स्टार्टर मोटर की है जिसको हम सेल्फ बोलते हैं। ठीक है, ये 5 पिन वाली है। इसकी वायरिंग का डायग्राम क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इसमें आपने चेक करना है इग्निशन स्विच लगा के, एक इग्निशन की वायर आएगी करंट इसमें, ये वाली पिन में। ठीक है, और इसके साथ ये वाली है, ये हमारी बैटरी की है। ठीक है, जिसका एक फ्यूज़ भी है, ये वाला 20 एम्पेयर का। 2 इसमें करंटें हो गई, बाकी पीछे बच गई हमारी 3 पिनें। जो सेंटर वाली वायर है ये वाली, इसमें आपको हर टाइम एनी टाइम इसमें आपको ग्राउंड नज़र आएगा। ठीक है, अब 3 पिनें क्लियर हो गई, 2 पीछे रह गई। एक ये वाली जो पिन है, ये हमारी आउट सप्लाई निकलती है। जैसे ही गाड़ी को सेल्फ मारेंगे, रिले ऑन होगी, ये सप्लाई निकल के जाएगी सीधा फ्यूज़ बक्स से निकल के इस वायर में। ये पर्पल कलर की वायर है, वाइट कलर की स्ट्रिप है। यहाँ से होकर ये वायरिंग जाएगी हमारी। ये अभी खोलूँगा तो आपको मैं दिखा भी सकता हूँ, लेकिन आपको खुद पता चल जाएगा। ये जैसे ही आप कवर निकालेंगे, यहाँ पे आपको एक जंक्शन कनेक्टर मिलेगा मेल और फीमेल का। सेम कलर की वायर पहले यहाँ आएगी, यहाँ से होकर सीधा जाएगी सल्फ पे। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब ये परेड किस तरह हो रही है, ये जो पिन आपको नज़र आ रही है, जैसे ही अंदर से आप सेल्फ मारेंगे तो इस पिन में ग्राउंड आना चाहिए। ठीक है, ये ग्राउंड हमारा किधर से आ रहा है, ये नीचे से हमारी वायर निकलेगी, सीधा जाएगी अंदर, अंदर से होके यू की तरह वापस घूम के दोबारा हमारी जाएगी ECM में। मतलब कि कहने का मतलब है ये वायर सीधा ECM से आ रही है। तो ये काफ़ी ज़्यादा भाई परेशान हो जाते हैं, वायरिंग खोल देते हैं। मेरे साथ भी ऐसे ही हुआ है, मैंने वायरिंग सारी खोली है, लेकिन बाद में पता चला वायरिंग घूम के दोबारा ECM से आ रही है। तो जब भी आपके पास गाड़ी आए मर्सिडीज़ की, तो सब की मतलब थ्योरी सेम ही होती है, इतना फ़र्क नहीं होता। मर्सिडीज़ का यही होता है कि जो सेल्फ मारने पे ग्राउंड आता है वो हमारा ECM से आता है। ठीक है, जिस तरह आपने जापानी कार्स में देखा है कि उसका डायग्राम और तरीके से होता है, ये जर्मन गाड़ी का ये तरीका है कि इसका जो अर्थ आता है सेल्फ मारने पे वो ECM से आता है। तो इसका ये अब गाड़ी दूसरी है, मेरे पास दूसरी गाड़ी आई थी, उसका ECM में मसला था, ECM रिपेयर किया था, ECM में मतलब अर्थ नहीं था आ रहा, वो गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह क्लियर हो गया। तो आज की वीडियो में बस आपको मैंने यही शेयर करना था कि इसकी स्टार्टिंग की रिले में कौन कौन सी वायर में अर्थ आता है और कौन कौन सी वायर किधर जा रही है। तो वीडियो अगर पसंद आई है, वीडियो को लाइक कर दें, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।